तो आज देखेंगे कि भारत के कौन कौन से स्टेट में कौन सा ट्रैक्टर सबसे ज्यादा पॉपुलर है। नंबर 3 पे बदमाशों का स्टेट उत्तर प्रदेश। यहाँ का सबसे फेमस ट्रैक्टर है सोनालिका DI 745, क्योंकि इस ट्रैक्टर के पावर के सामने अच्छे अच्छे ट्रैक्टर्स भी फेल हैं। नंबर 2 पर है किसानों का स्टेट हरियाणा। यहाँ राज चलता है सिर्फ एक ही ट्रैक्टर का, उसका नाम है महिंद्रा 575 DI, क्योंकि इस ट्रैक्टर के दमदार पावर होने के कारण हरियाणा में बहुत चलता है। भाई आप लोग माँ के लिए तो लाइक कर देते हो, लेकिन आज पापा के लिए कौन कौन लाइक और सब्सक्राइब करेगा वो देखते हैं। मैंने तो कमेंट में ऑलरेडी आई लव पापा लिख दिया है और आपका कुछ पता नहीं। नंबर 1 देखने से पहले आप अपना फेवरेट ट्रैक्टर का नाम कमेंट में लिख दो। नंबर 1 पे किसानों का मातृभूमि पंजाब। यहाँ बस स्वराज 855 का चलता है राज, क्योंकि इस ट्रैक्टर को पंजाब में काफी पसंद किया जाता है।